दोस्तों नमस्ते। आप लोग देख सकते हो एक काग इधर मरा हुआ है और इसके साथ साथ और कार क्या कर रहा है और काग इसके साथ साथ रो रहा है। देखो काग में भी कितना कोऑपरेशन होता है, कितना शौक में है काग। आप देख सकते हो पूरा का पूरा ये काग मरा हुआ है। ये काग कैसे मर गया ये तो हमें पता नहीं है, फिर भी ये मरा हुआ काग है। और देख सकते हो यहाँ पूरा काग इकट्ठा हुआ है। ये ऊपर भी देख सकते हो काग इकट्ठा हुआ है, नीचे भी ये मरा हुआ काग के पास 4 काग हो गया है। अभी देख सकते हो धीरे धीरे तो ज़्यादा काग हो जाएगा।